अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सिल्की स्मूथ बालों के लिए ये हर्बल मास्क बहुत अच्छा वर्क करेगा क्योंकि केमिकल से पाक हर्बल इंग्रेडिएंट से तैयार ये मास्क बालों की हेल्थ के लिए बहुत मुफीद है। ये मास्क उनके लिए तो बेस्ट है जिनके बाल ड्राई, फ्रीजी, डैंड्रफ प्रोन और स्लो ग्रोइंग है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होगा 4 चम्मच दही। दही हमारे स्कैल्प को कूल करता है, मॉइस्चराइज करता है, डैंड्रफ को दूर करता है और बालों को सिल्की और शाइनी बनाता है। अब हम इसमें सेकंड इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे, वो है 2 चम्मच सरसों का तेल, जो कि बालों की जड़ों को मजबूत करता है, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है और बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच हनी यानी कि शहद। शहद हमारे बालों को बहुत अच्छा मॉइस्चराइज करेगा, सॉफ्ट बनाएगा और इन्हें शाइनी लुक देगा। अब हम इसमें लास्ट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे, वो है जी विटामिन ई कैप्सूल। 1 अदद विटामिन ई कैप्सूल ऐड करेंगे। ये जो विटामिन ई कैप्सूल है ना, ये हमारे बालों के डैमेज को रिपेयर करता है और बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, इसे नरिश करता है। बस ये अब इन्हें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है कि एक स्मूथ सी कंसिस्टेंसी का मास्क तैयार कर हो जाए। इस मास्क के बहुत से फ़ायदे हैं, जैसा कि बालों की जड़ों को मजबूत करता है, डैंड्रफ और ड्राइनेस को दूर करता है, बालों को सिल्की, शाइनी और स्मूथ बनाता है, बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है, नेचुरल कंडीशनर का भी काम करता है। इसको अप्लाई करने के बाद आपने इसको पूरे सर में, अपने पूरे बालों में अप्लाई कर लेना है और इसके बाद आपने शॉवर कैप पहन लेनी है या फिर शॉपर से अपने बालों को अच्छे से कवर कर लेना है। 30 से 40 मिनट तक लगा रहने देना है। इसके बाद किसी भी माइल्ड शैम्पू के साथ अच्छे से बालों को धो लेना है। फर्स्ट यूज़ से ही आपको अपने बालों में वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा, एकदम बाल सिल्की और स्मूथ नज़र आएंगे। हफ्ते में आप इसको 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप ये मास्क इस्तेमाल करते हैं तो आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये मास्क बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं कि नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।